मैं अनबॉक्सिंग करूँगा ऑल सेंट्स। यूके बेस्ड ब्रांड है और काफ़ी सोफिस्टिकेटेड ब्रांड है, लेटली ग्रोइंग इन पॉपुलैरिटी। इनके स्वेटर्स, इनकी शर्ट्स, इनकी चीनो पैंट्स बहुत ज़बरदस्त बनाते हैं। ये थोड़ा डार्क थीम होती है इनकी। अक्सर आप देखेंगे इनके कपड़ों पे रैम स्कल और गॉथिक लुक थोड़ी सी बनाई हुई है इनकी, लेकिन क्वालिटी ख़ास तौर पे स्वेटर्स इनके बहुत ज़बरदस्त होते हैं। उनकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त होती है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, सेल्स में भी काफ़ी एक्सपेंसिव कपड़े हैं इनके। विराट कोहली ने भी अक्सर अपनी इंस्टाग्राम पोस्ट में ऑल सेंट्स की शर्ट्स पहनी होती हैं। क्या खूबसूरत शर्ट है। इसमें मेरा साइज़ ही नहीं मिला, काफ़ी वेट किया लेकिन इन्होंने रीस्टॉक नहीं किया। दोबारा मेरे साइज़ में आ जाए तो मैं लाजमी लूँ। आ जाए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये सेम शर्ट है जो विराट कोहली ने पहनी हुई है, बस प्रिंट फ़र्क है। ये मेरी अभी तक की फेवरेट शर्ट है। क्या कमाल फिटिंग और लुक, बहुत ही आला। ये थी आज की वीडियो। आपसे मुलाकात होगी अब अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।